अरे पिंकी दीदी चल ना खाना खाने के लिए, मम्मा तुझे कब से बुला रही है। अरे तू ऐसे नहीं जाने वाली, अभी रुक मैं डंडा लेके आता हूँ, फिर तेरी पिटाई लगाता हूँ। अभी रुको चिंटू भैया, मैं मम्मा को बुलाती हूँ। अरे चिंटू तू पिंकी को क्यों परेशान कर रहा है। अरे मम्मा देखो ना, मैं पिंकी को कब से खाना खाने के लिए बुला रहा हूँ लेकिन ये आ ही नहीं रही है। अरे पिंकी तू गुस्सा क्यों है। चल मेरे साथ, मैं तुझे मस्त खाना देती हूँ खाने के लिए। हाँ मम्मा जल्दी से मुझे खाना दो, मुझे तो बहुत तेज भूख लगी है, मेरे पेट में तो चूहा उड़ रहे हैं। हाँ ठीक है, तुम लोग फटाफट से यहाँ बैठो। दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दे।